दोस्तों नमस्कार। आप सब कैसे हो? आशा करती हूँ अच्छे होंगे। तो दोस्तों ये देखो, मैं बनाई हूँ बाबू के लिए दवाई। और उसे अब सब तो जानते हो बहुत ज़्यादा खांसी आ रही है, इसलिए हम इसे दवाई बनाए हैं। अब हम इसे खिलाएंगे। इसे बैठ जाओ, इधर आओ, इसे हम खिलाएंगे। देखो इसे भी बहुत खांसी आ रही है और छोटे को भी बहुत खांसी आ रही है। तो यही दवा हम बनाए हैं और खिलाएंगे इन दोनों को। लो खाओ, चम्मच ले निकाल कर। तो आप सब दुआ कीजिएगा कि हमारा बाबू अच्छा हो जाए। दोनों बहुत परेशान हूँ, बहुत ज़्यादा परेशान हूँ।